कभी सोचा हिचकी अचानक क्यों आती है और आने के बाद जाने का नाम ही नहीं लेती, कहीं भी बैठ जाती है हिचकी, फिर दूसरी, फिर तीसरी और फिर आपको लगता है कोई याद कर रहा होगा। लेकिन सच्चाई है कि इसका याद करने वाली बात से कोई लेना देना ही नहीं है। असल में आपके पेट के नीचे एक खास मसल होती है जिसका नाम है डायफ्राम। यही आपके फेफड़ों को हवा लेने और छोड़ने में मदद करती है। जब ये मसल अचानक झटका खाती है तो आपके फेफड़े तेजी से हवा खींच लेते हैं और गले की वॉइस बॉक्स वाली नली झटके से बंद हो जाती है। बस फिर वहीं से निकलती है वो आवाज हिचकी। तो अगली बार हिचकी आए तो समझ लो ये किसी की याद नहीं बल्कि आपके पेट के और गले के बीच का छोटा सा मिसकम्युनिकेशन एरर है।